ହାଇ ହ୍ୟାଲୋ ନମସ୍କାର, ମୁଁ ସୁନ୍ଦର ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ବିଜ୍ଞାନ ଚ୍ୟାନେଲକୁ। ତ ପୁଣି ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣଙ୍କୁ ୱେଲକମ୍ କରୁଛି, ଯେଉଁଥିରେ କି ଆମେ OEEE ନର୍ସିଂ ଅଫିସ ପାଇଁ ଆମେ ଯେଉଁ ରହିଲା 4070 ପୋଷ୍ଟ ପାଇଁ ଆମେ MCQ ପାଟର୍ନ ଉପରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରୁଛେ। ତ ବହୁତ ପିଲାମାନଙ୍କର ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ଆସିଥିଲା, କମେଣ୍ଟ ଆସିଥିଲା, ମେସେଜ ଆସିଥିଲା କି ସାର୍ କି ଭାଇ ଆମକୁ MCQ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଯେଉଁଟାକି ରହିଲା IBQ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ଡ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଦିଅନ୍ତୁ, କାରଣ OEEE ସେଇଟା 4-5 ମାର୍କ ପଳେଇ ଆସୁଛି। ତ ମୁଁ ସେଇଆକୁ ପୁରା ପ୍ରୋବାବିଲ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଏମ୍ସରେ RRBରେ ବହୁତ ଥର ରିପିଟ୍ ହେଇଛି, ଆଉ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଆମର ଯେଉଁ ରହିଲା ସିମ୍ବଲ୍ସ ଆଉ ଆଣ୍ଡ ଇମେଜେସ୍, ତ ତାର ସବୁ ମୁଁ ଆଜି ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ନେଇ ଆସିଛି। ତ ଆପଣ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଷ୍ଟ ଯାଇ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଉ ଜମା ବି ସ୍କିପ୍ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ। ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ରଖିଛି କି ତାର ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ ଆପଣଙ୍କୁ ବତେଇବାର ଅଛି। 13 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, 13 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ରେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିଛି, ତ ସେଇ କୋଶ୍ଚିନ୍ର ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ ଆପଣଙ୍କୁ କମେଣ୍ଟ କରିବାର ଅଛି। ଆଉ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଛି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତୁ, ଆଉ ସେୟାର କରନ୍ତୁ। ଆଉ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଆଗରୁ ମଲ୍ଟିପୁଲ୍ ଚଏସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର୍ ଯେଉଁଟାକି ଆମର ହେଲା ନର୍ସିଂର ସବୁ ଡିସ୍କସନ୍ ହେଇଛି, ଯଦି ଆପଣମାନେ ତାକୁ ଦେଖିନାହାନ୍ତି ଯାଇକି ଚ୍ୟାନେଲରେ ଦେଖିପାରିବେ, ନହେଲେ ମୁଁ ଆଇ ବଟନ୍ରେ ଲିଙ୍କ୍ ଦେଇଦେଉଛି, ସେଠି ଯାଇ ମଧ୍ୟ ଦେଖିପାରିବେ। ତ ଆମେ ଯିବା ମେନ୍ଲି OEEE ନର୍ସିଂ ଅଫିସର ଏକ୍ଜାମର IBQ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଉପରେ। ମେନ୍ଲି ଆମର OEEE IBQ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ 5-10 ମାର୍କ ପଳେଇ ଆସୁଛି। ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଷ୍ଟ ଯାଇ ଦେଖନ୍ତୁ, ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ କେମିତି କ'ଣ ଆସୁଛି ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରିବେ, ଆଉ ସେଇ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ମେ ବି ବହୁତ ଚାନ୍ସ ଅଛି ମେ ବି OEEE ରିପିଟ୍ ହେବାର। ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଷ୍ଟ ଯାଇ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆପଣ ଜାଣିପାରିବେ କି ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ OEEE କିପରି ଆସିବା ପାଇଁ ଯାଉଛି, ଆଉ ଆପଣମାନେ ଯେଉଁ 5-10 ମାର୍କ ରହିବ OEEE ଆସିବ, ତ ତାକୁ ଆପଣମାନେ ଫେସ୍ କରିପାରିବେ, ଆଉ ସେଇ 5-10 ମାର୍କ ଆପଣଙ୍କର ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ରହିବ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଲାଷ୍ଟ ଯାଇ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖନ୍ତୁ। ତ ମୁଁ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଗୋଟେ କଥା କହି ରଖୁଛି, ତ ଆମେ ଯେଉଁ ପୂର୍ବଥର ଡିସ୍କସନ୍ କରିଥିଲେ ଆର ପୂର୍ବର ଯେଉଁ ଆମର ରହିଲା ମଡ଼େଲ ସେଟ୍ ବାର୍ରେ, ତ 12 ନମ୍ବର ମଡ଼େଲ ସେଟ୍ରେ କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ଥିଲା ନା, 3 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଥିଲା ଆଣ୍ଟିବଡ଼ିଜ୍ ଆର୍ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ଡ ବାଏ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ମୁଁ କହିଥିଲି ପ୍ଲାଜମା ସେଲ୍, ଆଉ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ବି ହେବ ପ୍ଲାଜମା ସେଲ୍। କିନ୍ତୁ ବହୁତ ପିଲାମାନଙ୍କ ଡାଉଟ୍ ରହୁଛି କ'ଣ ନା, ପ୍ଲାଜମା ସେଲ୍ ନ ହୋଇକରି ଆମର ବି ସେଲ୍ ହେବ ଅଥବା ବି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ ଆମର ସେଲ୍ ଆମର ଆଣ୍ଟିବଡ଼ି ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ କରନ୍ତି। ଠିକ୍ ଅଛି, ମୁଁ ବି କହୁଛି ସେଇଟା ବି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କି ବି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ ଅର୍ ବି ସେଲ୍ ବି ଆମର ଆଣ୍ଟିବଡ଼ି ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ କରେ। କିନ୍ତୁ କ'ଣ ହେଲା ନା, ମୁଁ ଏଠି କ'ଣ ପାଇଁ କହିଲି ପ୍ଲାଜମା ସେଲ୍ ନା, ଯେହେତୁ ଏଠି ବି ଲିମ୍ଫୋସାଇଟ୍ ହିଁ ଅପସନ୍ ନାହିଁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ବି ସେଲ୍ର ଗୋଟେ ପାର୍ଟ ହିଁ ହେଉଛି ପ୍ଲାଜମା ସେଲ୍। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ବି ସେଲ୍ ବି ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ କରେ ଆଣ୍ଟିବଡ଼ି ଆଣ୍ଡ ପ୍ଲାଜମା ସେଲ୍ ବି ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ କରେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଭାବୁଛି ଆପଣମାନଙ୍କର ଯାହା ବି ସବୁ ଡାଉଟ୍ ଥିଲା କ୍ଲିୟର୍ ହେଇଯାଇଥିବ। ତ ଆମେ ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ଦେଇଛି ନା, ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଇ ଦ ଇମେଜ୍ ସିମ୍ବଲ୍। ତ ଏଇ ଯେଉଁ ସିମ୍ବଲ୍ଟା ଦେଇଛି, ତ ଏଇଟା କାହାର ସିମ୍ବଲ୍, ମୁଁ ଅପସନ୍ ଦେଖିଦେଉଛି ଆପଣଙ୍କୁ। ଆପଣ ଅପସନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ଅପସନ୍ ଭିତରୁ କେଉଁଟା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ନିଶ୍ଚୟ କମେଣ୍ଟ କରିବେ ଯଦି ଜାଣିଥାନ୍ତି। ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇଟା ବାୟୋ ହାଜାର୍ଡ ୱେଷ୍ଟର ସିମ୍ବଲ୍ ନା ରେଡିଏସନ୍ ହାଜାର୍ଡର ୱେଷ୍ଟର ସିମ୍ବଲ୍ ନା ରିସାଇକେଲ୍ ୱେଷ୍ଟର ସିମ୍ବଲ୍ ନା ସାଇଟୋଟକ୍ସିକ୍ ୱେଷ୍ଟର ସିମ୍ବଲ୍। ତ ଏଇଟା କେଉଁ ହାଜାର୍ଡ କି କାହାର ସିମ୍ବଲ୍ ଏଇଟା କି କେଉଁ ୱେଷ୍ଟର ସିମ୍ବଲ୍, ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି ଜଣା ଅଛି ନିଶ୍ଚିନ୍ତ କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତୁ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇଟା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବାର ନା, ରାଡିଏସନ୍ ୱେଷ୍ଟ। ତ ଅପସନ୍ ବି ହେଉଛି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଏଇଟା ଏଇ ଆମର ଯେଉଁ ସିମ୍ବଲ୍ଟା ରହିଲା, ଆପଣମାନେ ଦେଖିବେ ଯେଉଁଠିକି ଆମର ରେଡିଏସନ୍ ୱେଷ୍ଟ ଯେଉଁଟାକି ରହିଲା MRI, ଯେଉଁଠିକି ଆମର CT ଏସବୁ ହୁଏ, MRI ବ୍ରେନ୍ କି CT ବ୍ରେନ୍ ହୁଏ, ତ ସେଇଠି ଏଇ ସିମ୍ବଲ୍ଟା ମରାଇଥାଏ, କାରଣ ସେଠି ରାଡିଏସନ୍ ପ୍ରତି ବିପଦ ଥାଏ, ରାଡିଏସନ୍ ହାଜାର୍ଡସ୍ ଥାଏ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଭାବୁଛି ଆପଣମାନେ ଏଇଟା ମାନେ ମାଇଣ୍ଡରେ ରଖିଥିଲେ କି ଆମର CT MRIରେ କେଉଁଭଳି ସିମ୍ବଲ୍ ଅଛି, ତ ଏଇଟା ଆପଣମାନେ କହିପାରିବେ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଆଉ ସବୁ ରହିଲା ଅପସନ୍ ଆଙ୍କର, ଏଇ ଯେଉଁ 3ଟା ଅପସନ୍ ରହିଲା, ତ ଆଉ ତାର ବି ଅପସନ୍ର କହିଦେଉଛି ଏଇଟା କେମିତି କ'ଣ ଦେଖାଯାଏ ନା, ବାୟୋ ହାଜାର୍ଡ ୱେଷ୍ଟ, ରିସାଇକଲ୍ ୱେଷ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ସାଇଟୋଟକ୍ସିକ୍ ୱେଷ୍ଟ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ତ ତାର ଇମେଜ୍ଟି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଇଦେଉଛି। ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇଟା ଆମର ରହିବ ବାୟୋ ହାଜାର୍ଡ ୱେଷ୍ଟ, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଏଇ ସିମ୍ବଲ୍ଟା ପଡ଼ିଥିଲା ଆମର ଏଇ OEEE ଯେଉଁ ପୂର୍ବଥର ଯେଉଁ 6,435 ପୋଷ୍ଟ ଥିଲା। ତ ଏଇ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ମୁଁ ସବୁକୁ ନେଇକି ଡିସ୍କସନ୍ କରିଛି। ତ ମିନିମମ୍ ଆପଣ ଯଦି ଲାଷ୍ଟ ଯାଇ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ତ 5-10 ମାର୍କ ଆପଣ OEEE ପାଇବାଟା ସୁନିଶ୍ଚିତ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣମାନେ ଏଠି ରାଡିଏସନ୍ ହାଜାର୍ଡ କେମିତି ଦେଇଥାଏ, ଏଇଟା ଯେଉଁଟା ଆମର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଲା ଯେଉଁଟା ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଉ ସାଇଟୋଟକ୍ସିକ୍ରେ ତାର ସିମ୍ବଲ୍ଟା ଏଇଠି ଏମିତି ଗୋଟେ ସି ଲେଟର୍ ଆମର ମେନ୍ସନ୍ ଥାଏ, ଯେଉଁଟାକି ସାଇଟୋଟକ୍ସିକ୍ ୱେଷ୍ଟର ସିମ୍ବଲ୍। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଭାବୁଛି ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ବୁଝିପାରିଲେ, ଯଦି ବି ମନେ ରହୁନି ଆପଣମାନେ ସ୍କ୍ରିନ୍ସଟ୍ କରି ରଖିପାରିବେ। ତ ଆମେ ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ଯିବା। ତ ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ଦେଇଛି ଦେଖନ୍ତୁ, ତ ନେକ୍ସଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ 2 ନମ୍ବର, 2 ନମ୍ବର କ'ଣ ଦେଇଛି ନା, ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏ ଦ କ୍ୟାନୁଲା ସାଇଜ୍। ତ ଏଇ କ୍ୟାନୁଲାର ସାଇଜ୍ କେତେ, ତ ଆପଣଙ୍କୁ କହିବାର ଅଛି। ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆମର ଗ୍ରେ କଲର୍ କ୍ୟାନୁଲା ଦେଇଛି, ତ ଗ୍ରେ କଲର୍ କ୍ୟାନୁଲା ଦେଇ ଆପଣଙ୍କ ସାଇଜ୍ ଜଣା ଅଛି ନିଶ୍ଚିତ, ତଳେ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ କେତେ ଦେଇଛି ନା, 22 ଗଜ୍ ନା 26 ଗଜ୍ ନା 16 ଗଜ୍ ନା 14 ଗଜ୍, ତ ଗ୍ରେ କଲର୍ ଦେଇଛି, ତ ଗ୍ରେ କଲର୍ କ୍ୟାନୁଲା ସାଇଜ୍ କେତେ, ଆପଣଙ୍କୁ ସେଇଟା ବି ମନେ ରଖିବାର ଅଛି। ଏମିତି କୋଶ୍ଚିନ୍ ବହୁତ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସେ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣ ଡେଲି ଡେ ଟୁ ଡେ ଲାଇଫ୍ରେ ୟୁଜ୍ କରୁଥିବେ କିନ୍ତୁ ମନେ ନଥିବେ, ଜାଣିପାରୁନଥିବେ। ତ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ
लास्ट जाए देखो आपंकर जहाँ भी सब डाउट अच्छे निश्चिंत क्लीयर हो तो देखो आर सैज के आपको जब जना निश्चिंत तेल कमेंट कर दिखाँ तो देखो मुझे आपको गोटे चार्ट देखे दूँ तो 14 गज बेनप्लन रमर के ना ऑरेंज कलर 16 गज ग्रे 18 गज ग्रीन 20 गज पिंक 22 गज ब्लू 24 गज येलो एंड 26 गज पर्पल। ठीक अच्छे भाबूजी आपने निश्चिंत बुझीपे आपने डे टू डे लाइफ में यही सब 18 रु 24 26 गज जाए देखुए कि 14 16 गज प्राय देखु नए तो से आपंकर मेनली मन रुहे तो मुझे कही रखुची 16 गज हूँ ग्रे कलर जोटा कि राइट आंसर हम देखो ग्रे कलर दे मैंने 16 गज यहाँ आईबी कैनुलेसन अथवा आम जो रहा भेनप्लन। ठीक अच्छे तो भाबूजी आपने निश्चिंत बुझीपाले 16 गज इज द राइट आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा व्हाइट टाइप व्हाट टाइप ऑफ ट्रैक्शन इज इन द इमेज तो ये जो हमारा ट्रैक्शन दिया है जी तो यहाँ कौ टाइप रो इमेज। ठीक अच्छे तो देखो ऑप्शन देखोजी ऑप्शन देखिए कौन ना फिमोरल ट्रैक्शन ना 1990 ट्रैक्शन ना लैटरल स्केलेटल ट्रैक्शन ना ब्रांटिक्स ट्रैक्शन। ठीक अच्छे तर आंसर कौटा हम जब जना निश्चिंत कमेंट कर दिखाँ तो देखो आर राइट आंसर कौन हम ना यहाँ कौन ना यहाँ ब्रियांस ट्रैक्शन। तो ठीक अच्छे तो राइट आंसर ऑप्शन डी ब्रियांस ट्रैक्शन। तो ब्रेन ट्रैक्शन कहले कौन ना आम छोट पाकर मेनली छोट चिल्ड्रेन मानक कौन हुए ना जदि किसी फिमर रे फ्रैक्चर अच्छी कि हिप रो माने फ्रैक्चर अच्छी कि हिप डिसलोकेशन अच्छी तो आम तरी क्षेत्र में यो रहा ब्रेन ट्रैक्शन यूज करता देखो इमेजटी जो भाई भाव अच्छी तो 90 डिग्री आम रो तो देखो तो आर राइट आंसर हूँ ऑप्शन डी दैट इज ब्रेन ट्रैक्शन। ठीक अच्छे तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कौन देती 4 नंबर नेम ऑफ द टाइप्स ऑफ फोबिया तो ये जो फोबियाटा देती ये डरटा को आम कौन बोली कह कौन ना सीरीयस नीडल को देखिकी गोटे जदि गोटे लोक डरे तो आम को फोबिया बोली कही था। ठीक अच्छे तो ऑप्शन देखो ऑप्शन कौन देती ना हाइड्रोफोबिया ना बिब्लियोफोबिया ना निक्टोफोबिया ना ट्राइपानोफोबिया तो राइट आंसर कौन हम जब जना अच्छे आपको निश्चिंत कमेंट करूँ तो देखो आमर कौन ना सीरीज और निडिल को जदि आम डरुचे गोटे पेसेंट डरुची तो आम कौन बोली कह तो राइट आंसर इज ट्रिपानोफोबिया। तो ट्रिपानोफोबिया मैंने कौन ना फियर टू निडिल और सीरीज जोटा कि कमन थाए सब मानने लोक मानी जो लोक मान अधिका फियर थाए कि मानने स्लैटली अधिका थाए तो आम कह ना ट्रिपानोफोबिया। तो ठीक अच्छे तो जब हाइड्रोफोबिया कौन ना हाइड्रोफोबिया हूँ फियर टू वाटर बिब्लियोफोबिया कौन बिब्लियोफोबिया हूँ फियर टू बुक्स एंड नाइक्टोफोबिया हूँ फियर टू नाइट आम राति को जो डरे आम कह नाइक्टोफोबिया तो ये कितना राइट आंसर हम दैट इज ट्रिप्टोफोबिया जोटा कि आमर निडिल को देखिले आमको जोटा भय लगे। ठीक अच्छे भाई आपने निश्चिंत बुझीपारे तो 5 नंबर क्वेश्चन देखो आइडेंटिफाय द इमेज तो कौन कहला ना यहाँ कौ इमेज तो आपको आइडेंटिफाई कर देखो ऑप्शन देखो ऑप्शन कौन देती ना इटी ट्यूब कि ना ट्राकियल ट्यूब ना लारिंजियल ट्यूब ना ग्यूडुअल एयर वे तो यहाँ कौन ये इमेजटी कौ भाई देखा को ना ऑप्शन डी इज द राइट आंसर दैट इज ग्यूडल एयरवे जहाँ को आम कौन कहे ओपीए अथवा ओरोफारेंजियल एयरवे। ठीक अच्छे तो यहाँ हूँ आम ओरोफारेंजियल एयरवे यहाँ कौन पर दिया हुए ना आम पार्टी दिया हुए कौन ना आम जी कि ऑब्स्ट्रक्शन अच्छी माउथ रे आमर एयर वे किसी ऑब्स्ट्रक्शन अच्छी तो से आमको यहाँ मानने हेल्प कराए आउ कौन दिया हुए ना टंग फॉल पाई टंग बाइट पाई मेनली यहाँ आमर इटी ट्यूब पेसेंट मानी भी दि जाए जो कि काले टंग बाइट कि टंग फलिंग हेनी बोली यहाँ आम दि जाए। ठीक अच्छे तो भाबूजी आपने निश्चिंत बुझीपारे तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जी नेक्स्ट क्वेश्चन कौन दे देखो तो आर सैज भी आम बेले बेले पचारे तो देखो आर सैज भी आपने मन रखी पारे आपको स्क्रीनशॉट करी तो देखो आमर जमी सैड दे देखो ये रेड हूँ 5 नंबर यहाँ हूँ 4 नंबर येलो हूँ 3 नंबर ग्रीन हूँ 2 नंबर आपको भी आपड़ मन रखी पारे। ठीक अच्छे आपको स्क्रीनशॉट कर रखीदेवे तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जी तो नेक्स्ट क्वेश्चन 12 नंबर कौन देती आइडेंटिफाई द इमेज को इमेज ना ये जो तललिखित इमेजटी देटा आमर कौन तो ठीक अच्छे ऑप्शन देखो सीरीज पंप ना वाटर पंप ना ब्लड पंप ना इंजेक्शन पंप तो ये जो इमेजटी आमर कौन आई जो 4 ऑप्शन देती आ भितर कौटा हूँ ए इमेज। ठीक अच्छे तो राइट आंसर जब जहाँ निश्चिंत कमेंट करूँ आउ एमती वीडियो देखापी चैनल को एवं जाइए सब्सक्राइब करूँ आउ बेल आइकन को ऑल रखु एमती डेली अपडेट वीडियो मुझे आपने जमीक आप ओटीपोलिस को फेस करेंगे आमती आपंकर जो सब डिस्कसन आम करवामी तार बहुत चान्स अच्छे ओटीपोलिस पढ़वर। ठीक अच्छे तो जमा भी ओरीन न होकर वीडियो को लास्ट जाए देखूँ आउ धैर्यर सह देखु आउ ये वीडियो को देखा सहित आपंकर डे टू डे लाइफ में आपको भी किसी मैंने प्राक्ट करार अच्छे आउ हार्ड वर्किंग करार अच्छी
ମାନେ ନୁହଁ କି ଏଇ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିଲା ମାତ୍ରେ ହିଁ ଆପଣଙ୍କର ସବୁ ମାନେ ଓଟି ପଲିସି ଆନ୍ସର ଆପଣମାନେ ପାଇଯିବେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଭାବୁଛି ଆପଣମାନେ ବୁଝିପାରୁଥିବେ। ତ ଆମର ଆର ଆନ୍ସର କ'ଣ ହେବ ନା ଏଇ ଇମେଜ୍ଟି କ'ଣ ନା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର ହେଉଛି ଅପସନ୍ ए दैट इज सीरींज पंप। तो ये सीरींज पंप कौन हुए ना आम जो गोटे सर्टन अमाउंट ऑफ सर्टन अमाउंट रम गोटे पेसेंट को इंजेक्ट करा थाए 2 ml पर आवर कि 1 ml पर आवर कि 0.5 ml पर आवर जोटा कि माइनोट थाए तो सहीटा आमर कौन हुए ना ये सीरींज पंप साहर जो देर डिस्प्ले से आम से करूँ तो से सेटिंग अनुसार ही जो पेसेंट को सेक 2 ml पर आवर हो तो कि जहाँ ml पर आवर हो तो ही मैंने जाए। तो ठीक अच्छे आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जी। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन अच्छी देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन अच्छी आइडेंटिफाई द इमेज सोन बिलो। कौन कहला ना कौ इमेजटी देखिए देखो ये इमेजटी तो ये इमेजटी कौन देखो तो ऑक्सीजन मास्क ऑक्सीजन फेस मास्क ना ऑक्सीजन टेंट ना ऑक्सीजन हुड ना ब्रीदिंग मास्क। तो ये जो इमेजटी देती तो से इमेजटी कौन तो देखो राइट आंसर कौन हम जी जना जिन तेल कमेंट कर दिखाँ तो राइट आंसर आर हम कौन ना ऑक्सीजन हुड। तो ऑप्शन सी इज द राइट आंसर। ठीक अच्छे आपण तो निश्चित ऑक्सीजन फेस मास्क देखिथे ऑक्सीजन टेंट भी देखिथे जोटा कि आम ब्रीदिंग मास्क भी आपण देखिथे कि ऑक्सीजन हुड हो मेनली ए टाइप रखापी जोटा कि मेनली चाइल्ड क्षेत्र में दि जाए। ठीक अच्छे, तो भाजी आपने बुझीपारे तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन देती ना आइडेंटिफाई द इमेज बिलो। तो ईसीजी आसीगला आपंकर तो ईसीजी आपण मैंने तो बहुत क्वेश्चन करुते ईसीजी में तो देखो ईसीजी भी बहुत थर आसी ईसीजी मेनली दुईट तीन टाइम पूर्व थर ओट पुलिस आसाला आउ ए थरक आसवे भी बहुत चान्स अच्छी कारण ईसीजी सब एक्जाम जितक भी नर्सिंग अफिसर एक्जाम रहा आमर ईसीजी आसवा कथ आसे। तो ठीक अच्छे, तो देखो यही जो इमेजटी आ भितर एटा ये कौन शो कर देखो ऑप्शन आट्रियल फ्लटर ना आट्रियल फिब्रिलेशन ना वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन ना वेंट्रिकुलर टाकिकार्डिया। तो ठीक अच्छे, आर राइट आंसर कौन हम राइट आंसर इज वेंट्रिकुलर टाकिकार्डिया। ठीक अच्छे, तो राइट आंसर ऑप्शन डी। तो ये कौन पर वेंट्रिकुलर टाकिकार्डिया हम मुझे कही रखुच्छी तो वेंट्रिकुलर टाकिकार्डिया कौन हुए देखो ये गोटे जो ईसीजी देती आदि मेनली पी ओएफ आबसेंट अच्छी तो पी ओएफ आदि आबसेंट अच्छी तो आउ क्यूआरएस कम्प्लेक्स वाइडेन अच्छी मैंने क्यूआरएस कम्प्लेक्स प्रेजेंट अच्छी किंतु वाइड अच्छी आउ आउ कौन अच्छी ना पीआर इंटरवल भी ना जेहेतु पी ना तो सेठी पीआर भी इंटरवल भी मैंने आबसेंट अच्छी आउ कौन हुए भिटे कौन हुए वेंट्रिकुलर टाकिकार्डिया आउ कौन हुए ना आम हार्ट रेट के रुए ना 120 रु 250 आमर हार्ट रेट रही जाए। ठीक अच्छे, तो ताकू सबू थे आम वेंट्रिकुलर टाकिकार्डिया कह इमेजर आंसर हूँ वेंट्रिकुलर टाकिकार्डिया कि आपको आउ सब जानवर अच्छी ईसीजी गोटे भास्ट चैप्टर गोटे भिडियो मुझे गोटे क्वेश्चन में केवी आपको सहित डिस्कसन करें मैंने करें जदि हुए मुझे गोटे ईसीजी क्लास भी नहीं जी कि देखो आमर ये सब पॉइंट रहा ये केमएम रे के सेकेंड रमर जो बिग स्क्वायर रहा सी केमिटर रे मिनिट्र कितने सेकेंड रु जाना आपंकर मेनली सब जानले ही आपसबू क्वेश्चन आंसर दे पारे। तो ये आपड़ खाली जानतु ये पी आबसेन्स अच्छी पी आर इंटरवल ना हार्ट रेट जदि 120 250 अच्छी देन वाइडेनिंग क्यूआरएस अच्छी देन आपठी कौन ना भिटी जोटा कि रहा वेंट्रिकुलर टाकिकार्डिया। ठीक अच्छे, भाव आपने निश्चित बुझीपारे तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आइडेंटिफाई द इमेज बिलो। तो ये जो बिलो इमेज देती तो सहीटा कौन ठीक अच्छे मुझे देखे दूसरी तो देखो ये जो ईसीजी इमेजटी देती तो ए ईसीजी भितर ए तललिखित भितर ए ईसीजी कौटा हूँ राइट आंसर। ठीक अच्छे, ऑप्शन देखो आट्रियल फ्लटर ना वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन ना वेंट्रिकुलर टाकिकार्डिया ना आट्रियल टाकिकार्डिया। तो ठीक अच्छे, देखो ए ईसीजी रे कौन देती ना जो इमेजटी देती से कौन अच्छी ना किसी भी गोटे शो करूनी पी शो कर क्यूआरएस शो कर एस टी शो कर किसी भी शो करूनी अबनर्माली तो आर मेनली कौन हुए ना आर राइट आंसर कौन हम ना दैट इज वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन। तो वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन में कौन हुए ना पी ओए आबसेंट थाए जोटा कि आम भिटी भी थाए कि आधे भी से पी आर इंटरवल आबसेंट थाए आउ क्यूआरएस कम्प्लेक्स आबसेंट थाए जोटा कि भिटी में प्रेजेंट थाए क्यूआरएस कम्प्लेक्स आते टोटल आमर क्यूआरएस कम्प्लेक्स ही मैंने आबसेंट थाए आउ आबनर्माल आंड इरेगुलर रिदिम थाए। तो कौटी मैंने आबनर्माल आउ इरेगुलर रिदिम थाए तो आम किसी भी रिकग्नइज कर हुए अन रिकग्नइज आम पी क्यू आर एस टी किसी भी रिकग्नइज कर हुए देन आ हार्ट रेट भी आदि भी मेजर कर हुए आर राइट आंसर कौन हम जोटा कि मुझे बुझेली वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन। तो वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन आम रिकग्नइज किसी भी करें तो आर इमेज ही एमती रही है। ठीक अच्छे, भाजपा आपने बुझीपारे तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन देती ना आइडेंटिफाई द इमेज, जो इमेज टी दे कौन ना तले देख तो देखो मुझे देखे दूसरी ऊपर को तो देखो यही इमेज टी आमर कौन ठीक अच्छे तो देखो ऑप्शन यूरो बैग ना आंबू बैग ना कोलोस्टोम बैग ना ओस्ट बैग तो यही जो बैग चित्रटी देखा आमर कौन ठीक अच्छे तो आपको जब आंसर जना चाहिए निश्चित कमेंट करेंगे आदि जाना ना आम चैनल द्वारा आप जानते निश्चित गोटे थैंक यू कमेंट करेंगे तो देखो तो राइट आंसर कौन हम ना ऑप्शन सी इज द राइट आंसर दैट इज कोलोस्टोमी बैग तो यही आम बैग टी कौन हुए ना कोलोस्टोमी जिते बारेता है गोटे पेसेंटर ऑपरेशन होता है तो कोलोस्टोमी इरीगेशन आम बैग टी यूज होता है निश्चिंत आपण मैंने देखि ठीक अच्छे तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा तो नेक्स्ट क्वेश्चन कौन दे ना आइडेंटिफाई द इमेज जो इमेज टी आम कौन देखिए इमेज टी देखिए देखो तो आर राइट ऑप्शन कौन हम देखो ऑप्शन देखो ओटोस्कोप ना लारिंजोस्कोप ना फेटोस्कोप ना फिब्रोस्कोप तो यही जो चित्रटी देखिए आ भितर ऑप्शन टे कोटा ठीक अच्छे तो यही इमेज टी जोटा देखिए राइट आंसर कौन हम तो देखो ऑप्शन बी इज द राइट आंसर दैट इज लारिंजोस्कोप जो मैंने क्रिटिकल एरिया एंड आईसीयू रे थे तो ये निश्चिंत जानते कि आम कौन ना यहीटा हूँ लारिंजोस्कोप ठीक अच्छे लारिंजोस्कोप यही देखा तो आम मेन यहाँ एंडोट्रेकियल इंट्यूशन यूज होता है तो ठीक अच्छे आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन के नंबर देती 12 नंबर तो 12 नंबर कौन देती ना आइडेंटिफाई द इमेज तो यही इमेज टी आम कौन ठीक अच्छे तो 12 नंबर क्वेश्चन ये इमेज टी आम कौन ऑप्शन देखिए आम ऑप्शन कौन देती आगे ऑप्शन को भलसे आगे रिकग्नाइज करूँ तो ऑप्शन कौन देती ना स्पंज होल्डर आर्टरी फोरसेप मैगिल फोरसेप एंड चिटिल फोरसेप तो यही चारोटी ऑप्शन भितर ये आंसर कौन ना राइट आंसर आपको बाछबार अच्छी चारोटी ऑप्शन भितर तो आपको मेनली बहुत डाउट थी कारण यही इंस्ट्रूमेंट भाई बहुत इंस्ट्रूमेंट अच्छी जोटा कि स्पंज होल्डर ना आर्टरी फोरसेप ना मैगिल फोरसेप ना चिटिल फोरसेप तो आप जमा भी वीडियो ना मुझे वीडियो में निश्चित आपको क्लारीफाई करदेवि कि यहाँ कौ इमेज तो आर राइट आंसर हम कौन ना दैट इज मैगिल फोरसेप तो मैगिल फोरसेप कौन आम यूज हुए ना जब किसी फॉरेन पार्टिकल आमर मानने पार्टी भितर कि आम लारिंग्स भितर कि ओरोफेरिंजियल भितर आम जब किसी ऑब्स्ट्रक्शन अच्छी देन आम एपी आम मैगिल फोरसेप यूज हुए आम गाइड गाइड पर राइल्स ट्यूब जो आम दि हुए डायरेक्टली ये भी आम हिसाब से दे पारि था ठीक अच्छे तो राइट आंसर तो है मैगिल फोरसेप जदि आपन को ये मानने किसी भी मनरे क्वेश्चन आज आप क्वेश्चन करेंगे मुझे निश्चित आपंकर रिप्लाय देवी कमेंट आउ ना आम भिडर डिस्क्रिप्शन में आम ह्वाट्सअप आ टेलीग्राम ग्रुप लिंक अच्छे जाइए मत मेसेज करेंगे मुझे आपको 100% रिप्लाई देवी तो देखो मुझे आपको कही रखुच्छी कौन ना मैगिल फोरसेप आर आंगेल फोरसेप यूज टू गाइड ए ट्राकियल ट्यूब इंटू ए लारिंग्स और ए नाजोगैस्ट्रिक ट्यूब इंटू द ओसोफागस टू अंडर द डायरेक्ट विजन दे आर अल्सो यूज टू रिमूव फॉरेन बॉडीज ठीक अच्छे मुझे जोटा कहली मैगिल फोरसेप आम कौन पर यूज हुए ठीक अच्छे तो जदि आप मन में डाउट स्पंज होल्डर एंड आ चिटिल फोरसेप तो ये दुटार आपको देखे दूँ तार इमेज केमती कौन देखा जाए तो देखो आमर जो स्पंज होल्डर रहा तार मेनली कौन रही डेविएसन ना सेटा टिके एउटु बंका मैगिल फोरसेप किंतु आर स्ट्रेट किंतु ए जो दांतटा आमर रहिला दांत भली एटा होजी आमर सेम आ मैगिल फोरसेप रे कोन ना लॉक नाही किंतु आमर रहिला स्पंज होल्डर सेतिरे आमर लॉक सिस्टम अछि ठीक अछि आ चिटिल फोरसेप कहले कोन चिटिल फोरसेप होची एटा जो थरे की आमर गोटे मुन्नो भलिया थाए जो थरे की आमे कोन करू ना आमे उठाउ किछि इंस्ट्रूमेंट आमर जो रहिला स्टेराइल इंस्ट्रूमेंट आमे ताकू माने पिक करिया पई आमर हेल्पफुल हेथे ठीक अछि बाबूजी आपण माने निश्चित बुझिपारे आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो तेरह नंबर कौन देती है ना आइडेंटिफाई द इमेज ए इमेज टी आमको आइडेंटिफाई करार अच्छी आ तेरह नंबर मुझे कौन कही कि तेरह नंबर आपको आंसर करार अच्छी तो मुझे जानवाक चाहूँ कि आपड़ ये क्वेश्चन जानते हैं कि ना ठीक अच्छे तो मुझे आर ऑप्शन देती कि आपको कमेंट करार अच्छी तले कि आप जानते ना आंसर आंसर कौन हम ठीक अच्छे तो ये इमेज टी आम कौन शो कैसे मुझे ऑप्शन देखे दूँ तो देखो ऑप्शन ए इटी ट्यूब ना टीटी ट्यूब ना इरीगेशन ट्यूब ना लारिंजियल मास्क एयरवे तो यही चारोटी ऑप्शन भितर कोड़ा राइट आंसर आपको तले जल्दी जल्दी कमेंट कर दिंतु मुझे जानवी कि आम के सब्सक्राइबर के भाई भी मैंने जानते बोली ठीक अच्छे तो देखो आपको आर आंसर मुझे देनी तो जल्दी जल्दी जाकर कमेंट तले कर दिंतु ठीक अच्छे तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन देती ना आइडेंटिफाई द इमेज तो यही इमेज टी ये प्रोसीजर टी देती तो यही प्रोसीजर को आम कौन बोली कही था कि यहाँ कौ प्रोसीजर में हुए ठीक अच्छे तो ऑप्शन देखो ऑप्शन आगे भलसे पड़े देन आप इमेज को भल से जापरेंगे तो देखो हेड टिल्ट चेन लिफ्ट ना जॉ थ्रस्ट मैन्युवर ना हेमिल्स मैन्युवर ना चेक रेस्पॉन्स
तो यही जो क्षेत्र में आपण जो रिमेजटी देती तो से केस कौन हो ठीक अच्छे तो जदि आपको जना निश्चित तेज़ कमेंट कर दिंतु यहाँ आर राइट आंसर कौन हो कौन ना हेड टिल्ट चिन लिफ्ट तो ऑप्शन ए हो राइट आंसर जो थे कि आम कौन हुए ना जोटा कि जब गोटे पेसेंट अनकनसीयस हो मेनली सीपीआर पूर्व कौन हुए ना तार एयरवे पैटर्न को क्लीयर करने एयरवे किसी ऑब्स्ट्रक्शन काले थी से आम हेड टिल्ट चिन लिफ्ट पोजिशन आमको सीपीआर करने पड़ता है जोटा कि माउथ टू माउथ रेस्पिरेसन कराया पड़ता है तो ठीक अच्छे भाई आप जानपारे तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जी नेक्स्ट क्वेश्चन कौन देखिए देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देती आइडेंटिफाई द इमेज बिलो जोटा कि से भाई क्वेश्चन देती कि यही जो पोजिशनटा देती जो इमेजटा देटा भी कौ भाई ठीक अच्छे मुझे ऑप्शन देखे दूँ ऑप्शन कौन देखिए देखो चेक रेस्पन्स ये पोजिशन आम चेक रेस्पन्स करना जो थ्रस्ट मैन्युवर ना हेमिल्स मैन्युवर ना हेड टिल्ट चेन लिफ्ट मैन्युवर तो कौन कहला ना ये पोजिशनटा आमर कौन ठीक अच्छे आप भाजी आपने बहुत पे जानते तो जब जानते निश्चिंत कमेंट करूँ तो देखो आर राइट आंसर हूँ कौन ना जो थ्रस्ट मैन्युवर तो जो थ्रस्ट मैन्युवर हूँ राइट आंसर ये जो इमेज टी देती ठीक अच्छे भाई आपने निश्चिंत बुझीपे तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जी नेक्स्ट क्वेश्चन 16 नंबर आइडेंटिफाई द इमेज तो ये इमेज टी आम क्या भाई देखापी तो देखो ऑप्शन देखो ऑप्शन ए ऑटोस्कोप ऑप्शन बी ऑप्थाल्मोस्कोप ऑप्शन सी प्रोटोस्कोप ऑप्शन डी दैट इज लारिंजोस्कोप तो यार राइट आंसर कौन हम ठीक अच्छे राइट आंसर इज ऑप्थाल्मोस्कोप तो ऑप्थाल्मोस्कोप कहले कौन पाई यूज हुए ना ऑप्थाल्मोस्कोप आम आई विजुअलाइजेशन द्वारा कि आई रम लेंस आदर छोट बड़ लेंस अच्छी तो यही लेंस रे आमर जो रही आम आई फिजिशियन जोटा कि रही है कौन करती ना यही इंस्ट्रूमेंट साहजे आखिर परीक्षा करती अथवा आई लेंस को चेक करती ठीक अच्छे भाई आप बुझीपारे तो देखनी ये इमेज टी कौ देखा यहाँ भी मे भी रिपीटेड हो पाए जमा भी भावतुनि कि ये क्वेश्चन न आसपा सेमती भी माने ना ये क्वेश्चन भी आसपे न आसपी पाए तो से आप सब टचे था सब इमेज सहित तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कौन दे आइडेंटिफाई द इमेज आइडेंटिफाई द इमेज ए इमेज टी आम कौ भाई देखो ये जो ट्यूब टी देती तो ये जो ट्यूब टी कौन देखो ऑप्शन कौन देती ना कैथेटर नीडल ना बीटी सेट ना आईवी सेट ना इनफ्यूजन पंप सेट तो ये जो इमेज टी देती कौन आपन को भाव 99% पे जना थी जदि भी आपण मैंने कितु भाजी आप तो भाजी आपण को तो भाजी 99% पिला मानको जाना थी आउ जदि भी जो मैंने जाणी न थे से जाने थे कि मन न थी ठीक अच्छे तो यही आम ट्यूबटा जो रहा यहाँ कौ मैंने क्या भाई देखापी ना ऑप्शन बी इज द राइट आंसर दैट इज बीटी सेड जोटा कि रहा आमर ब्लड ट्रांसफ्यूजन में हेल्प कै जोटा कि देखो चैंबर अच्छी जोटी चैंबर अच्छी जो सेट्रे मैंने आपण मैंने जानवे कि यहाँ हूँ आमर ब्लड ट्रांसफ्यूजन सेट जोटा कि आम जब क्लटिंग ब्लड अच्छी आम बॉडी भितर को जीवाक दिए ना आठ रखिदे ठीक अच्छे भाव आपने निश्चिंत बुझीपारे तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जी नेक्स्ट क्वेश्चन कौन देखिए देखो तो क्वेश्चन नंबर 18 देखो आइडेंटिफाई द इमेज तो ये इमेज टी जो ये पोजिशन टी अच्छी तो यहाँ कौ पोजिशन ठीक अच्छे ऑप्शन देखे दूसरी ऑप्शन कौन देती ना सेमीफालट पोजिशन ना लिथोटोमी पोजिशन ना नी चेस्ट पोजिशन ना टेंडर बर्ग पोजिशन तो राइट आंसर कौन हम जदि जना निश्चिंत कमेंट कर दिंतु राइट आंसर हबार कौन ना दैट इज लिथोटोमी पोजिशन ऑप्शन बी तो ये पोजिशन देखनी सब निज मन सब रखु कि इमेज टी कौन तो देखो ये इमेज टी आप देखिथे केतबाला यूज हुए ना जो आम नॉर्मल बेबी बाथ हुए नॉर्मल लेबर टाइम आम पोजिशन हुए ना किसी जदि आम वैजाइनल कि यूरेथ्राल आम किसी मानने एक्जामिनेशन करार अच्छी आमर से भी ये पोजिशन यूज हुए तो यही भाव आपने निश्चिंत मन रखिपर ठीक अच्छे भाजपा आपने बुझीपे तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जी 19 नंबर क्वेश्चन आइडेंटिफाई द इमेज तो देखो ये इमेज टी आम कौन जो भाई इमेज टी देती जो भाई मेसीन टी देती तो ये मेसीन टी कि ये इमेज टी आम कौन तो ऑप्शन देखे दूसरी ऑप्शन देखो डायलिसिस मेसीन ना वेंटिलेटर मेसीन ना सक्सन मेसीन ना रेडिएंट वार्मर तो ये जो मेसीन टी देती ये आम कौ मेसीन देखो आर राइट आंसर कौन हम ना वेंटिलेटर मेसीन तो वेंटिलेटर मेसीन कौन ना आर्टिफिशियल ब्रीदिंग मेसीन जोटा कि आम आर्टिफिशियल ब्रीदिंग दिए गोटे पेसेंट को कि गोटे क्लाएंट को कौन पे जितेबाला गोटे पेसेंट निजे इन्सपायर करूनी कि एक्सपायर करूनी एयर तो आम कौन करूँ ना आम जो रहा वेंटिलेटर मेसीन ये वेंटिलेटर मेसीन लगे दि जाए आउ वेंटिलेटर मेसीन जोटा कि आम लगे इटी ट्यूब द्वारा एंडोट्राकियल ट्यूब द्वारा तो सहीटा ही आमको हेल्प कराए ब्रीदिंग नेबारे ठीक अच्छे भाजपा आपने बुझीपे आउ मेसीन टी मेनली आईसीयू क्षेत्र में बहुत मात्रा यूज होता है ठीक है बहुत थोड़े रिपीट होती एम्स आर आर बी तो जमा भी आपको मैंने हाथ छड़ा करूँ ना कि गोटे इजी क्वेश्चन तो आप निश्चित सब मन रखिपारे तो देखो
नेक्स्ट क्वेश्चन एंड लास्ट क्वेश्चन बट नॉट द लिस्ट आम आगे एमती बहुत डिस्कशन करवा कि आज जो भिडियो यहाँ लास्ट क्वेश्चन देखो 20 नंबर कौन देखें आइडेंटिफाई द इमेज ये इमेज टी आम कौन देखो सक्शन कैथेटर ना इटी ट्यूब ना ड्राइल्स ट्यूब ना फॉलिज कैथेटर तो ये जो ट्यूब टी ये जो कैथेटर टी आमर यहाँ कह भाई देखापी ना राइट आंसर इज आपण मैंने भावुचे निश्चिंत जानपारे आमर ये डबल लुमेन देखिए ट्रिपल लुमेन भी गोटे थाए यहाँ हूँ आम राइट आंसर कौन ना फॉलिज कैथेटर तो जो जिते आम यूरिनेशन यूरिनेशन ये कैथेटर आम यूज होता है जोटा कि आम यहाँ ब्लाडर भितर को आम एंट्री होता है आईटा आम बाहर रुहे यहाँ बाहर रुहे यहाँ गोटे आम बैग सहित लगी है जहाँ को आम यूरो बैग बोली कहो जो यूरीन स्टोर होता है ठीक अच्छे भाव आप बुझीपारे तो राइट आंसर इज फॉलिस कैथेटर तो फॉलिस कैथेरेसन इमेज यही आर डबल लुमेन देती आर ट्रिपल लुमेन भी थाए ठीक अच्छे आपड़ी एपर्त भिडियो को देखुंत आपश्चिंत बुझीपे आपको भिडियो निश्चिंत इनफर्मेटिव लगुव आ बहुत जन कमेंट करते कि यही भिडियो आनंद इमेज बेस्ड क्वेश्चन आनंद इमेज बेस्ड क्वेश्चन बहुत आसूस ओटी पुलिस में हाँ मुझे कहूँ इमेज बेस्ड क्वेश्चन आर थरिक 5-10 मार्क आसी ओटी पुलिस में तो जमा भी हाथ छड़ा करूँ ना आम जो रहा इमेज बेस्ड क्वेश्चन कारण गोटे इमेज बेस्ड क्वेश्चन करेंगे गोटे मार्क तो से ही भावंतु तो इमेज बेस्ड क्वेश्चन भी प्राक्ट करूँ एमती भी मुझे आम चैनल अपलोड करी बहुत इमेज बेस्ड क्वेश्चन तो चैनल सब जोड़ ही रही आदि आपको भिडियो भल लगे निश्चित लाइक करूँ कमेंट करूँ आपको सांग सहित आपको जिते भी ग्रुप रहा जल्दी जल्दी शेयर करूँ चैनल नुआ अच्छा चैनल को सब्सक्राइब करना जल्दी जल्दी एवं सब्सक्राइब कर दिखाँ एमती अपडेट भिडियो एमती न्यू भिडियो ओ टी पुलिस को आपको फेस करने क्राक करने बहुत हेल्पफुल कर ठीक अच्छे तो आज ये भिडियो को रखा आगामी एमती गोटे इंटरेस्टिंग न्यू भिडियो देखा तो आज ये रही जय जगन्नाथ।